पाइनएप्पल। ओके, इसको क्या? अच्छा ये वाला वही है ना, वो आटा हमने दे दिया अपने को, है ना? मतलब बहुत जबरदस्त। अरे वाह, सीधे इतना निकल जाता सही, है ना? इतना निकल रहा है ना ऐसा सही। हाँ। तो अनानास वाला हैक हमको बहुत जनों ने सजेस्ट किया था, तो चलो इसको ट्राई करते हैं। फिर टूटेगा ये हाँ, तो, वैसे काटे रहे। ओह, तो अब इसको क्या करना है, ऐसा ऐसा करना है इधर से ना, सब तरफ से अलग अलग, फिर उसको ऐसे रोल करो। हाथ को देखना बाबा, काटे मेरे को पहले चुप गए लाते लाते। ठीक है, इधर से ये कर, तो अभी इधर से किया ना, ऐसा कुछ भी नहीं निकलता।